Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا آمين يا رب العالمين. قال الله تعالى والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. محترم حضرات اور خواتین اسلام، سورہ اعراف کی آیت نمبر 8 اور 9 آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی. ان دونوں آیات میں اللہ رب العالمین نے میزان اور وزن اعمال کا مسئلہ بیان فرمایا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والوزن یومئذ الحق، اس دن وزن یہ برحق. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون، جس کا میزان، جس کا ترازو بھاری ہو جائے گا، وزنی ہو جائے گا، پلڑا جھک جائے گا، وہی آدمی کامیاب ہوگا. ومن خفت موازینہ، جس کے اعمال کا ترازو، میزان یا پلڑا اٹھ جائے گا، ہلکا ہوگا. خفت کے معنی ہوتے ہلکا، اور ثقلت ثقیل بھاری ہوگا. جب ترازو وزن کیا جاتا ہے تو نیچے جھکا ہوا وہ رہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ زیادہ ہے. جو اوپر اٹھا ہوا ہے اس کا مطلب اس طرف کم ہے. تو اللہ رب العالمین نے اسے ثابت کیا ہے، اللہ رب العالمین نے بیان کیا، اسے ثابت ہوتا ہے کہ ترازو بھی برحق ہے اور ترازو کے پلڑے بھی برحق ہیں. ترازو کے دو پلڑے ہوں گے، ایک میں اللہ تعالیٰ نیکیاں تولے گا، اچھائیاں تولے گا، اور ایک پلڑے میں برائیوں کو رکھے گا، دونوں کو وزن کرے گا. جو پلڑا نیچے جھک جائے گا، وزن ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ نے کہا فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جن لوگوں کی نیکیوں کا پلڑا نیچے ہوگا وہ لوگ کامیاب ہوں گے. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ، تو وہ لوگ نقصان اٹھانے والے ہوں گے جن کا ہلکا ہو جائے گا، اوپر اٹھ جائے گا، اور یہی لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہوگا، یعنی گناہ کیے ہوں گے. دوسری جگہ اللہ رب العالمین سورہ انبیاء آیت نمبر 47 کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے روز ہم ترازو میزان کو رکھیں گے انصاف کے ساتھ. فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، کسی جان پر کوئی بھی ظلم نہیں کیا جائے. وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ، رائی کے دانے کے برابر بھی اس نے عمل کیا ہوگا، اتینا بھی ہم اسے لے کر کے آئیں، وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، ہم حساب لینے کے لیے کافی ہیں. تو اس آیت کریمہ میں کہ اللہ رب العالمین نے ترازو کا ذکر کیا ہے، لیکن یہاں ترازو کا لفظ تنہا نہیں آیا، سنگل ورڈ نہیں ہے، پلورل استعمال کیا، جمع استعمال کیا گیا. گرامٹیکل حساب سے اگر ہم جائیں گے تو یہاں ثابت ہو رہا ہے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، موازین میزان کی جمع ہے، اور میزان کے معنی ہوتے ترازو. ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین کتنے ترازو رکھے گا، آخرت میں اعمال کو تولنے کے لیے ترازو کتنے ہوں گے. سب سے پہلے ہم اس مسئلے کو حل کریں، کیونکہ ہماری جو ٹاپک ہے وہ ہے میزان اور وزن اعمال کا مسئلہ. تو سب سے پہلے ہم ترازو میں ایمان رکھیں، کیونکہ ترازو کا لفظ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا، اور ترازو
इस्तेमाल हुआ है, सिंगल नहीं आया है। तो सवाल यह जरूरी है एक के जहन में कितने तलाश होंगे वहां उलमा की इसमें दो राय है। बस अहले इल्म इस जानिब गए हैं कि कई तलाश होंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन अमलों को कई बार पढ़ेगा क्योंकि अल्लाह ताला के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं। और बस अहले इल्म कहते हैं कि तराजू एक ही होगा। जब तराजू एक ही होगा तो फिर यहां प्लूरल क्यों इस्तेमाल किया गया, सिंगुलर इस्तेमाल करता है, सिंगल वर्ड अल्लाह ताला मीजान बोलता, मवाजीन ना बोलता, मीजान तराजू मवाजीन नहीं तराजू हो गए। तो अल्लाह ताला ने सिंगल क्यों नहीं यूज किया है, प्लूरल क्यों इस्तेमाल किया है लफ्ज। तो अहले इल्म ने जवाब दिया है ये तफखीम शान के लिए है, तफखीम शान के लिए है, उसकी अहमियत बढ़ाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी कभी सिंगल मुराद लेता है लेकिन प्लूरल वर्ड इस्तेमाल करता है। तो ये दो बातें साबित हो गई लेकिन राजे जो मसला है वो यही आखिरी बात है कि तराजू एक ही होगा। अब तराजू कितना बड़ा होगा ये भी एक मसला है। हजरत अबू मूसा अबू सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के रोज एक तराजू रखेगा और तराजू कितना बड़ा होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तराजू इतना बड़ा होगा कि उसके आसमान और जमीन भी उसके अंदर रख के तौल दी जाए तो तराजू छोटा नहीं पड़ेगा। आप इसी से सोच सकते हैं, इसी से सोच सकते हैं, आसमान और जमीनों को भी रख के तौल दिया जाए यानी आसमान और जमीनों से भी बड़ा तराजू होगा अल्लाह ताला के पास। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूछा फरिश्तों से, वो हदीसें पूछी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूछा फरिश्तों से, फरिश्तों ने अल्लाह ताला से पूछा है अल्लाह इसमें तू किसको तौलेगा, किसको तौलेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा मैं अपनी मखलूक के लिए जिसको चाहूंगा उसे तौलूंगा। तो तराजू पर हक है, इस पर हमारा ईमान होना चाहिए। अरबी में उसे मीजान कहा जाता है, सिंगुलर वर्ड है, मवाजीन का लफ्ज भी इस्तेमाल किया। सूरह रहमान भी जब आप पढ़ेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहां भी मीजान का जिक्र किया है। वश्शम्स तक वश्शम्स वल कमर बिहुस्बान वन्नजम वश्शजर यज़ना वस्समा रफ़अहा ववज़अल मीज़ान वस्समा रफ़अहा ववज़अल मीज़ान। अल्लाह ताला आसमान को बुलंद किया और मीजान को रखा तराजू। तो तीन सूरतों में ये लफ्ज आता है, सूरह अंबिया सूरह रहमान सूरह आराफ के अंदर। तो इससे मालूम होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे नेकियों को और बुराइयों को तौलेगा, किसमें तौलेगा तराजू के अंदर तौलेगा। अब एक सवाल और पैदा होता है, सवाल ये है कि हम नमाज पढ़ते हैं कितने किलो का हम नमाज पढ़े, सदका देते हैं 10 रुपए 5 रुपए वजन में नहीं आता है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं हम किसी को खैर की बात समझा दिए सीधा रास्ता बता दिए वजन में नहीं आता है फिर अल्लाह ताला कैसे तौलेगा, ये तो मापी जाने वाली चीज नहीं होती। सवाल बरहक है अपनी जगह पर समझ में बात आ रही ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे तौलेगा इसे, इनको जिस्म नहीं है। कोई भी चीज जब हम वजन कराते हैं तो उसको पकड़ते हैं तब हम पलड़े में रखते हैं तराजू को, टोकरी में भरने के लायक होती है वो चीजें हम तराजू के पलड़ों में ले जाकर के रखते हैं। अभी हमने कहा तराजू के दो पलड़े भी होंगे क्योंकि ये एक पलड़ा ऊपर उठ जाएगा एक पलड़ा नीचे रह जाएगा, तो जिसका पलड़ा नीचे रहेगा भारी है वो कामयाब और जिसका पलड़ा ऊपर उठ गया हल्का हो गया खासिर नाकाम नुकसान उठाने वाले। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी नमाजों को हमारी नेकियों को हमारे अच्छे अमाल को कैसे तौलेगा, इसको तो जिस्म नहीं। नमाज पढ़ के निकले हम बता देते हैं किसी को दिखाओ बोलो कौन सी नमाज पढ़े, दिखा सकते हैं नहीं दिखा सकते क्यों, इसको जिस्म नहीं वजूद नहीं है इसको आराज नहीं जौहर नहीं है। आराज और जौहर समझते हैं आप, ये मंतिक की इस्तलाह। आराज उसे कहा जाता है दीवार जो है
طريقة القسم. السلسلة علماء تين أقوال، تين أقوال السلسلة. سب سے پہلا قول یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جب ہر چیز پر قادر ہے تو اللہ تعالی ہمارے عملوں کو جسم عطا فرما دے گا، جیسے ہاتھوں کو پیروں کو بولنے کی طاقت دے دے گا، ایسے ہی ہمارے نیک اعمال کو برے اعمال کو جسم عطا فرما دے گا اللہ رب العالمین، یعنی ان کو اس لائق بنا دے گا کہ وہ پلڑے میں رکھے جانے کے قابل ہو جائے، جسم عطا فرمائے گا، جسم عطا کرنے کے بعد انہیں دوڑے گا. اللہ تعالیٰ پر کوئی چیز مشکل نہیں ہے، ہر چیز پر اللہ قادر ہے، اس کی دلیل ہے. مسند احمد میں روایت آتی ہے کہ اللہ رب العالمین صاحب قرآن کو جو تلاوت کیا کرتا تھا قرآن کو اللہ رب العالمین خوشنما شکل میں صاحب قرآن کے پاس بھیجے، خوشنما شکل میں معطر ایک نوجوان شکل بنا کر کے اللہ رب العالمین اس کی نیکیوں کو جو تلاوت کرتا تھا قرآن مجید کی، یہ تلاوت قرآن کو ایک نوجوان کی شکل عطا فرمایا گیا، اور وہ نوجوان شکل اپنے صاحب کے پاس جو پڑھا کرتا تھا اس کے پاس جائے گا. بعض روایت میں آتا ہے کہ قبر کے اندر جو آدمی قرآن کی تلاوت کرتا تھا اس کا یہ عمل صاحب قرآن کے پاس خوشنما شکل میں آئے گا. آدمی کہے گا تو کون ہے، میں تجھے پہچانتا نہیں، تو وہ کہے گا کہ میں تیرا عمل ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا. تو اللہ رب العالمین قبر میں یہ عطا کر سکتا ہے تو اپنے پاس بھی عطا کر سکتا ہے، وہاں ایسا شکل دے گا، ان نیکیوں کو اللہ تعالیٰ جسم عطا فرما دے گا، اس کے بعد انہیں اس میں رکھ کر کے توڑے گا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہماری جو بھی نیکیاں ہیں اللہ رب العالمین انہیں جسم عطا فرما کر کے توڑے گا. ایک قول تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جسم عطا کرے گا. دوسرا قول یہ ہے کہ جو صحیفے رجسٹر جس میں ہماری اچھائیاں برائیاں نقل کی جاتی ہیں لکھی جاتی ہیں ان رجسٹروں کو توڑے گا اللہ رب العالمین، ان رجسٹروں کو توڑے گا. ایک حدیث ہے، حدیث کی کتابوں میں بڑی مشہور حدیث، حدیث البتاقہ کے نام سے، کارڈ والی حدیث، کارڈ والی. کارڈ والی حدیث کیا ہے؟ قیامت کے دن ایک شخص پکارا جائے گا تمام لوگوں کے درمیان، ایک شخص کو اللہ رب العالمین پکارے گا، پکارنے کے بعد اپنے پاس بلائے گا، اللہ رب العالمین اس سے پوچھے گا، اس کے سامنے جو ہے پہلے تو 99 رجسٹر دفتر اس کے نام اعمال کے پھیلا دے گا، جہاں تک نگاہ جائے گی اس کی رجسٹر ہی رجسٹر، تا حد نگاہ رجسٹر ہی رجسٹر ہوں گے، اس میں اس کی برائیاں درج ہوں گی. وہ بندہ سوچے گا کہ یہ نام پہ رجسٹر ہے، اس میں صرف برائیاں ہی برائیاں ہیں، میری ساری اس کے اندر برائیاں لکھی ہوئی ہیں، میں کیسے چھوٹ پاؤں گا اللہ تعالیٰ کے پاس. اللہ رب العالمین اسے کہے گا کہ اس کے اندر کوئی ایسی غلطی ہے جو تو اقرار کرتا ہو کہ نہ کیا ہو؟ وہاں میں نے کہا تھا کہ خطبے میں جھوٹ نہیں بولے گا، وہاں کوئی بول نہیں سکتا ہے، کون جھوٹ بولے گا اللہ کے ساتھ؟ جھوٹ بولنے کا ذریعہ اگر جھوٹ بولیں گے بھی تو منہ پر تالا لگے گا. کچھ تجھے ایسی چیز ہے جس کا تو اعتراف کرے کہ میں نے یہ نہیں کیا، یہ نہیں کیا، ہمارے فرشتوں نے اس پہ غلط نوٹ چڑھا دی ہے، ایسی بات ہے کوئی؟ وہ کہے گا کہ اے رب نہیں، مجھے نہیں یاد آتا ہے کہ میں نے ایسا کوئی اس کے اندر عمل ہو جس کو میں نے نہ کیا، سب میں نے کیا. اعتراف کرے گا اپنے گناہوں کا. تجھے بخشش کی امید ہے، کہے گا اے رب یہ نام کو رجسٹر گناہوں کے، اب کون سی بخشش کی امید ہے؟ اللہ رب العالمین کہے گا تجھے کوئی نیکی یاد ہے؟ وہ کہے گا کہ نہیں مجھے کوئی نیکی یاد نہیں. اللہ رب العالمین ایک کارڈ نکالے گا جس کے اندر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی سچا معبود برحق عبادت کے لائق سوائے اللہ کے. وہ کارڈ نکالے گا اللہ رب العالمین، اس کا 99 رجسٹر ایک پلڑے میں تراش ہوتا ہے، اور ایک کارڈ اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ آپ بزنس مین آدمی ہوتے ہیں، آپ کی جیب میں کارڈ پڑا رہتا ہے، کتنے کلو کا ہوتا ہے؟ کتنے کلو کا ایک کارڈ ہوتا ہے؟ 100-200. اس کو وزن ایک ماسا تک نہیں ہوتا، اس کو وزن میں لا ہی نہیں سکتے آپ. اللہ رب العالمین ایک کارڈ نکالے گا اور اس کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھ دے گا، وزن کی
उस आदमी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक मोटा था
कितना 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 काम का होगा, सौ डेढ़ सौ ग्राम का निकलेगा। हाँ, उसका भी कोई वजन नहीं है, कोई वजन नहीं आएगा उसको। आप ऐसे मसल देते, ये दुनिया मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इस दुनिया के पीछे हम भाग रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर इस दुनिया के अंदर मोमिनों को मच्छर के पर के बराबर, मच्छर खुद ही हल्का है, उससे कहीं हल्का उसका पर है, कहीं हल्का पकड़ते ही इधर से उधर बिखर जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर इस दुनिया के अंदर मच्छर के पर के बराबर इस दुनिया में कुछ फायदा होता तो अल्लाह मोमिनों के लिए, अल्लाह ताला काफिरों को एक घूंट पानी नसीब नहीं करता, एक घूंट पानी नसीब नहीं करता। इसका मतलब यह है दुनिया फना होने वाली, हमें आखिरत की फिक्र करनी चाहिए, अपने आमाल की फिक्र करनी चाहिए, आमाल की हिफाजत की फिक्र करनी चाहिए, वज़ने आमाल के बारे में हमें होशियार रहना चाहिए कि हमारा अमल जब अल्लाह ताला तौलेगा तो हमारा पलड़ा तराजू का क्या होगा। मोटा ताजा आदमी लाया जाएगा, उसे तराजू में बिठाया जाएगा। यहां दुबले पतले आदमी को उठाया गया, उहुद पहाड़ के बराबर, उहुद पहाड़ से भी ज्यादा वज़न निकलेगा। आप सुना सकते हैं, मोटे ताजे आदमी को जब उसमें बिठाया जाएगा तो मच्छर के पर के बराबर भी उसकी वजनाई नहीं होगी। गोया हल्का क्यों होगा, उसके अंदर ईमान नहीं है। ईमान नहीं है कि शख्स के अंदर बिल्कुल हल्का है। ईमान वाला शख्स दुनिया में भी वजनी है और आखिरत में भी वजनी रहेगा। इसलिए आप लोग खुश नसीब है, अल्लाह ताला ने आपको अहले ईमान बनाया है। अल्लाह की जात पर आपको ईमान है, आखिरत के दिन पर आपको ईमान है। आपका ईमान अगर वाकई में सही हो जाए तो फिर किसी गैर को आपके आंख में आंख मिलाने की हिम्मत नहीं है। जिस तरह से हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम कबूल करने से मक्का दहल गया था, बेकाबू हो गए थे मुशरिकीन, आपका ईमान भी अगर वाकई में ईमान हो जाए, क्योंकि अल्लाह का इरशाद है वअन्तुम अलअउला इन कुंतुम मुमिनीन, तुम ही सरबुलंदर हो गए, शर्त यह है कि तुम मोमिन बन जाओ। हमारे ईमान में कमी है, इस वजह से हम हमें गैर कुचलते हैं, दबाते हैं। हम अपने ईमान की तजदीद करें, इस्लाह करें, अपने अकीदे की इस्लाह करें। ये ईमान ना होने की वजह से मोटा ताजा आदमी मच्छर के पर के बराबर भी उसका वजन नहीं हो रहा। और यहां दुबले पतला दुबला पतला आदमी बहुत पहाड़ से भी ज्यादा वजन हुआ, तो ये दलील है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन साहबे ईमान को तराजू में रखकर के, साहबे अमल को तराजू में रखकर के तौल देगा। तो तीन बातें निकली। पहली बात यह है कि जब तराजू बरहक है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अमल तौलेगा कैसे, उसको जिस्म नहीं है। तीन बातें मैंने बताई। पहली बात यह कि अल्लाह रब्बुल आलमीन वजन करने के लिए हमारे अमलों को जिस्म आता फरमाएगा। दूसरी बात यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उन रजिस्टरों को वजन करेगा तराजू में रख करके जिसमें हमारे अमल लिखे जाते हैं। तीसरी बात यह है कि साहबे अमल को हमको आग पर उठा करके वजन कर देगा। तो मोटे पतले से यह मत लगाइए कि ये आदमी, आज बहुत सारे लोग जनाजा जब वजन होता है तो कहते बड़ा गुनहगार है, किसी का जनाजा जब हल्का होता है कहते बहुत नेक है। इससे नेकियों के हल्के और वजनी होने, जन्नती और जहन्नमी होने के आप फैसला ना दे, खतवा ना दे इससे। किसी कोई आदमी वजन है, जनाजा वजनी हो गया तो कहते हैं जो जहन्नमी है, बड़ा वजनी जनाजा था, हल्का है बिल्कुल, बहुत मोमिन आदमी था, जन्नत में जाएगा, इससे नहीं है। अल्लाह ताला आपके तकवा को देखता है, आपके ईमान को देखता है। जन्नत और जहन्नमी, जन्नती और जहन्नमी होने का फैसला अल्लाह करेगा, आप नहीं कर सकते। इसलिए ऐसे अल्फाज से अपने आप को बाज रखना चाहिए, समाज में ऐसी बातें बहुत है। अब एक आखिरी बात आपके सामने आज करके अपनी बात खत्म करता हूं, वो ये है मेरे भाइयों, बस खुश नसीब इस पर अमल भी करते हैं, हमें फिक्र करनी चाहिए कि तराजू हमारा भरा हुआ हो वजनी। कौन सी वो चीजें हैं जिसे हम करके अपने तराजू को वजनी बना सकते हैं, अपने मीजान को जब अल्लाह ताला तौलेगा, चाहे हमारा अमल तौले, चाहे हमें तौले, चाहे हमारे नामे अमाल का रजिस्टर तौले, जो भी तौले अल्लाह रब्बुल आलमीन, क्या चीजें हम करें जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे तराजू को वजनी बना दे, उसे नीचे कर दे। हदीस में अगर गौर करें, पहली बात जो आती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया वो है हुस्न खुल्क, अच्छा अखलाक। मा मिन शैइन अक्बरु फी मीज़ानिल मोमिन यौमल क़ियामति मिन हुस्न
ज्यादा वसीम हो जाए। तो एक चीज यह है कि हमें अपने अखलाक अच्छे बनाना है। अखलाक की बात जब आती है तो सबसे पहली चीज यह है कि हम झूठ ना बोले, हम गीबत ना करें, हम चुगली ना करें। जबान की जितनी बुराइयां हैं सबसे अपने आप को महफूज रखें, अपने बड़ों का एहतराम करें, अपने छोटों पर शफकत करें। बड़ों में हमारे जिम्मेदार भी हैं, हमारे माँ बाप भी हैं, हमारे समाज सुधारक लोग भी हैं, हमारे असातिज़ा भी हैं, हमारे उलमा भी हैं, सारे लोग उसके अंदर आ जाते हैं। छोटों पर रहम करें, हमारे बेटे हो, हमारे मातहत हो, हमारे शागिर्द हो या आस पड़ोस के बच्चे हो, कोई भी हो, हमारे काम वाले हो, हर एक का एहतराम करें, बट शफकत करें छोटों पर, अपने मातहतों पर हम नमगीन रहें, उनके ताकत से ज्यादा उन पर बोझ ना डालें, हमारा ये अखलाक है। इसी तरह से हुस्ने खुल्क में यह भी आता है पड़ोसियों का ख्याल रखें, हुस्ने खुल्क में यह भी आता है कि अपने भाई से रिश्ता जोड़ करके रखें, हुस्ने खुल्क में यह भी आता है कि जिसका जो हक है उसे हक अदा किया जाना चाहिए, हुस्ने खुल्क में आता है सिला रहमी करें, हुस्ने खुल्क में यह आता है कि हम इंसानी एतबार से किसी को अपनी जात से, अपने हाथ से, अपनी जबान से तकलीफ ना पहुंचाए, हम हर खैर का काम करें, हत्ता कि अपनी बीवी के मुंह में जो लुकमा डालते हो सदके का काम होगा, हम अपने भाई से जब मिले तो मुस्कुरा करके मिले, अपने चेहरे पर हसासत और बशासत ला करके मिले। ये सारी बातें हुस्ने खुल्क में आती है। और भी इसका दायरा बहुत वसी है, वक्त कम है, यानी मैं इसको मुख्तसर करना चाहता हूँ, इसलिए मैं बहुत चीजें गिना नहीं सकता हूँ। तो आप हुस्ने खुल्क का मतलब ये नहीं समझे कि बस यही है हुस्ने खुल्क की नमाज पढ़ लिया जाए। हुस्ने खुल्क का ये मतलब नहीं इसे भूखे को खाना खिला दिया जाए। हुस्ने खुल्क का मतलब यह है कि अगर हम किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकते तो किसी को नुकसान पहुंचाने का जरिया बना बने, चाहे अपने मशवरे से, अपनी जबान से, अपने हाथ से। किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकते तो हम किसी को नुकसान भी ना पहुंचाए। अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करें, अपने वालिदैन के साथ, अपनी बीवी के साथ हुस्ने सुलूक करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, खैरुकुम खैरुकुम लिअहली व अना खैरुकुम लिअहली, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों से अच्छा हो और मैं अपने घर वालों से सबसे बेहतर हूँ। आज हमारे मामला हमारे घरों में खराब है, हमारे मामला हमारे घरों में खराब है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालिदैन के साथ, माँ के साथ उसने सुलूक करने का तीन मरतबा हुक्म दिया, बाप के साथ एक मरतबा हुक्म दिया। इसका यह मतलब नहीं है कि बाप को नकार दिया जाए और सिर्फ माँ को पकड़ के बैठे रहा जाए। नहीं मेरे भाइयों, माँ जन्नत है तो बाप जन्नत का दरवाजा है। जब तक दरवाजा खुलेगा नहीं तब तक एंट्री आप अंदर नहीं ले सकते। तो उसने खुल का दायरा बड़ा वसी है। तो सबसे पहली चीज जो हमारे मिजाज को वजन करने वाली, भारी करने वाली है वो है उसने खुल। कयामत के रोज तराजू में सबसे वजन चीज जो होगी मोमिन के वो है उसका अच्छा अखलाक, हर एक के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। दूसरी चीज जो आती है सही बुखारी की आखिरी हदीस حضرت ابو هريره رضي الله عنه راوي ہے قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان دو کلمے ایسے ہیں کلمتان حبيبتان الى الرحمن جو الرحمن کو بہت محبوب ہے اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہے دو کلمے ایسے صرف دو کلمے آپ کہیں گے تو آپ کو یاد بھی ہوگا ابھی آپ سنیں گے تو کہیں گے تو مجھے پہلے سے یاد ہے مولانا نیا تھوڑی بتا رہے ہیں پرانی ہی باتیں بتائی جاتی ہیں اس پر عمل کہاں گیا ابھی میں نے کہا ہے اس بات کو کہ یہ بھی سوال ہوگا کہ جو سیکھا تھا اس پر عمل کتنا کیا آج ہم بڑی بڑی تقریریں سنتے ہیں بڑے بڑے علماء کو اپنے جیب پہ لے کر کے گھومتے ہیں اچھے اچھے علماء سے ہمارے لنک ہیں تعلق ہیں منٹوں سیکنڈوں میں ہم ان کو فون لگا دیتے ہیں مگر ان کی کہی گئی باتوں پر ہمارا عمل کتنا ہے اس کا جائزہ ہم کبھی نہیں لیتے اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بھی حساب دے گا جو سیکھے اس پر عمل کرنا کی کلمتان حبیبتان الى الرحمن دو کلمے ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں رحمان کے نزدیک بہت محبوب ہیں خفیفتان علی اللسان ان کی خصوصیت کیا ہے زبان پر ہلکے ثقیلتان فی المیزان وزن میں بھاری سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سب کو یاد ہے بھائی سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم چھوٹا سا بچہ تین سال کا بچہ بھی بولواؤ تو بولتا ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم دو کلمے صرف
उससे पहले हदीस का पूरा तहूर शत्रुल ईमान बाकी आधा ईमान उसके बाद आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह तब लहु मीज़ान और अल्हम्दुलिल्लाह ये मीज़ान को भारी कर देता है व सुभान अल्लाह व अल्हम्दुलिल्लाह दोनों कलमे जब आप मिला करके पढ़ेंगे ना तब लहु या तब लआनि मा बैन السماوات والارض आसमान और जमीन के दरमियान का जो फासला है इसको नेकियों से कलमा भर देता है सिर्फ तराजू ही नहीं बल्कि नेकियों से आसमान और जमीन के दरमियान भर जाता है ये पावर है इस कलमे के अंदर तो खुलासा ये है कि हमारे अखलाक अच्छे होंगे तो हमारा मीजान वजन हो जाएगा तराजू वजन होगा दूसरा ये है हमारी जबान पर हमेशा अल्लाह की तारीफ हो सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह वबिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम इन कलिमात का हमेशा आप विर्द करते रहे ये भी मीजान को वजन करने वाले तराजू को भारी करने वाले हैं तो मेरे भाइयों जो बातें हमने सुनी है वो ये है कि वजन आमाल ये बरहक है अल्लाह ताला हमारा वजन करेगा दूसरी बात ये है कि कयामत के दिन अल्लाह ताला तराजू रखेगा उस पर भी हमारा ईमान होना चाहिए तराजू के दो पलड़े होंगे इस पर भी हमारा ईमान होना चाहिए चौथी बात जो आ रही है निकल करके वो ये है कि तराजू का हजम जो होगा वो आसमान और जमीन से भी बड़ा होगा उसे भी रख करके तौल दिया जाए तो तराजू छोटा नहीं पड़ेगा और पांचवी बात ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे आमाल को वजन करेगा उसकी तीन शक्लें बताई गई हैं या तो अल्लाह ताला साहबे अमल को तौल देगा या तो अल्लाह रब्बुल आलमीन रजिस्टरों को तौल देगा या तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अमलों को जिस नाता करेगा फिर आखिरी बात जो आई है वो ये है कि क्या अमल करे जिसकी वजह से हमारा तराजू वजनी रहे उसमें सबसे पहली चीज हमारा अखलाक अच्छा हो दूसरी चीज ये है कि हमारी जबान पर अल्लाह ताला का जिक्र हमेशा रहे अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जो बातें हमने सुनी है उन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को हमेशा अच्छे अखलाक के साथ लोगों अच्छे अखलाक से लोगों के साथ पेश आने की तौफीक अता फरमाए रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को अपने रिश्तेदारों के साथ रिश्ता जोड़े रखने और उनके साथ उसमें सुलूक करने के अंदर रब्बुल आलमीन तौफीक अता फरमाए बहुत सारे भाइयों में बहनों में मियां बीवी में माँ और बेटे में बेटे और बाप में इख्तलाफात हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके दिलों से इख्तलाफात को दूर कर दे हमारी जमात और जमीयत में अल्लाह ताला इत्तेहाद पैदा फरमा हर तरह के बदनजरों की नजर से अल्लाह महफूज फरमा इख्तलाफात वाली चीजों से अल्लाह महफूज फरमा रब्बुल आलमीन हमें कसरत से तेरा जिक्र करने की तौफीक अता फरमा हमें जिक्र करने वाली अल्लाह ताला ज़बान अता फरमा शुक्र करने वाली ज़बान अता फरमा रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों में जो बीमार हैं तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा हर एक की परेशानियों को अल्लाह रब्बुल आलमीन दूर फरमा रब्बुल आलमीन हमारी इस बैठक को इस मजलिस को कबूल फरमा जिन्होंने मजलिस रचाई है उनकी खिदमत को अल्लाह कबूल फरमा अल्लाह रब्बुल आलमीन इस मस्जिद तौहीद जो राजम पेट के अंदर वाक़े है अल्लाह रब्बुल आलमीन ऊपर इसके छत के कुछ काम बाकी है अल्लाह रब्बुल आलमीन इस काम में आसानी पैदा फरमा रब्बुल आलमीन यहाँ के जिम्मेदारों को मुसल्लियों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा इस मस्जिद के काम में आगे बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमा रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों की मजलिस को सबके जारिया बना रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु तमाम जिम्मेदारों और मुसल्लियों का हम मस्जिद तौहीद गोरा बंडा की जानिब से और अपने सदर जनाब मुसल्ली साहब की जानिब से शुक्रिया अदा करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन आप तमाम की इस खिदमत को कबूल फरमाए और हम तमाम के यहाँ बैठने को अल्लाह कबूल फरमाए जज़ाकुम।